सोहा मेरी बीवी है, तो उसकी जरूरतों को पूरा करना मेरी जिम्मेदारी है, ना कि तुम्हारी। यहां आने के लिए शुक्रिया। अच्छा, वैसे मैं अक्सर मिलने आती रहूंगी। होती है फिर मुलाकात, मिस्टर। हेलो। क्या? ये क्या कह रही हो? अच्छा ठीक है, रुको मैं आ रही हूँ। ईशा, ईशा, ईशा बाहर मत झुको। ईशा, ईशा। बाबा। ईशा, ईशा पीछे हो जाओ। ईशा, मेरी तरफ देखो। ईशा, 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 बाबा। बेटा इस तरफ मत झुकना, मैं आ रहा हूँ। प्लीज खोलो इसे। कहाँ गुस्से चले आ रहे हो मेरे भाई? शराब पीकर अंदर आना मना है। ये क्या बकवास कर रहे हो? वो बच्ची वहाँ से गिर जाएगी। खोलो इसे जल्दी। कहा ना तुम्हें चले जाओ यहाँ से। हमारे लिए मसला खड़ा मत करो। अगर तुमने दरवाजा नहीं खोला तो बुरा हशर हो जाएगा तुम्हारा। अरे दूर हटो, दफा हो जाओ फौरन यहाँ से। उसका बाप ऊपर है, उसके साथ तुम कौन हो? बच्ची की परवाह करने वाले। उसका बाप मैं हूँ। ईशा, ईशा बेटा ध्यान से। तुम पीछे हट जाओ बेटा, पीछे हटो बेटा। ईशा दूर हो जाओ वहां से। ईशा।